ममता जी अपना फोन उठाइए, कोई आपसे बात करना चाहता है। ममता जी अपना फोन उठाइए, कोई आपसे बात करना चाहता है। ममता जी अपना फोन उठाइए, कोई आपसे बात करना चाहता है। ममता जी अपना फोन उठाइए, कोई आपसे बात करना चाहता है। हेलो फ्रेंड, आपको रिंगटोन कैसी लगी मुझे कमेंट करके जरूर बताइए। आपको किसी भी नाम से रिंगटोन चाहिए कमेंट कीजिए। और फ्रेंड मेरे चैनल पर नए हो तो एक बार चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। थैंक यू।